एक दिन कुंदन खरगोश जंगल के पास के रास्ते से जा रहा था कि अचानक उसे एक दर्द भरी म्याऊं सुनाई दी। उसने देखा, एक छोटी सफेद बिल्ली सड़क किनारे कांप रही थी। उसका पैर लहूलुहान था। तुम ठीक हो? कुंदन ने नरमी से पूछा। मैं ट्रक से बचने की कोशिश कर रही थी, गिर गई, वह बोली। कुंदन ने पास के पत्तों और लताओं से पट्टी बांधी और उसे झाड़ी के पीछे एक सुरक्षित जगह तक पहुंचाया। कुछ दिन बाद कुंदन जंगल में अकेला घूमते वक्त एक सियार से बचते हुए गहरे गड्ढे में गिर पड़ा। डर के मारे वह जोर जोर से चिल्लाया। तभी बिल्ली दौड़ती हुई आई। उसने एक लंबी टहनी नीचे डाली और कुंदन को खींचकर बाहर निकाला। उस दिन तुमने मेरी जान बचाई थी, बिल्ली मुस्कुराई। आज मेरी बारी थी। दोनों की आंखों में सच्ची दोस्ती की चमक थी।